जी सर जी वीडियो नहीं है दादा मैं सर इधर आया हुआ था कच्ची पे तो ये ये कहते हैं हम डायफ्राम में ना वो रखना चाहते हैं प्लीज वो लॉन्चिंग के लिए लॉन्चिंग को थोड़ा सा ऐसे करने का बताएं ये जो डायफ्राम आएंगे ना बजाय मैं कहता हूँ अभी से उनका स्टील रखने के वो उसमें सीधे रख दे पीवीसी पाइप रख दें लॉन्चिंग जब हो जाएगी हम जब उनके डायफ्राम जोड़ेंगे उसकी तरह डाल के ना कंप्लीट करके फिटिंग लगा के तो जब लॉन्चिंग होती है उस टाइम ये ना सारा बेंड हो जाता है वी शेप हो जाता है ये तो एक मतलब एक कहते हैं कि सहूलत ऐसी चीज़ें दी है कि स्टील जो ना हमारा सीधा सीधा रहेगा जब हम बाहर से खाने